बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, मैं हूं शेफ़ अफ़ज़ाल। भैया की किचन में खुश आमदीद। आज मैं बड़ी प्यारी और ज़बरदस्त रेसिपी लेके आया हूं और आज मैं लेके आया हूं चॉकलेट बिस्किट। ये बड़ा प्यारा बिस्कुट है और ज़बरदस्त बिस्किट है। और आप मेरे लिंक के अंदर चले आना, वहाँ आपको लॉन्ग वीडियो मिल जाएगी। मेरे ही लिंक में तमाम रेसिपी हैं जिसमें फास्ट फूड भी है, बेकरी भी है, मिठाइयाँ भी हैं, मशरूबात भी हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल आइकन को दबा दिया करें। कमेंट में भी मुझे अपनी राय देना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।